ये देखो आज ग्रेडर से डब्ल्यूएम टॉप बनाया जा रहा है। उधर पेपर खड़ा डीबीएम करने के लिए पहले। ये देखो पूरा ये दूर तक वो लेबर लोग सरिया गाड़ रहा है और वो देखो आ रहा है ऑपरेटर लोग। ग्रेडर के ऊपर से देखिए नजारा, ग्रेडर के ऊपर से देखिए कैसा दिख रहा है, सब सब दूर तक है। उधर किसान लोग का खेती हो रहा है, वो बस जा रही है, रोड चालू है। और ये देखो ये सभी लोग लाइक और सब्सक्राइब करके बटन फॉलो करें। आपका भाई मनोज राजपूत।